दुई वर्षर कम बयसर शिशु को कफ सिरप दिंतु नहीं। 2 वर्षर कम बयसर पिला काश किंबा सर्दी हेले उपशम कफ सिरप न देवाई निर्देश देते केंद्र सरकार। समस्त राज्य सरकार को एभली मार्गदर्शिका जारी करुछि केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय। समस्त राज्य सरकार और डाक्तखाना गुड़िक ये मार्गदर्शिका कड़ाकड़ी भाव में अनुपालन करने उपदेश बली में कहुଯାଇଛି। मध्यप्रदेश में कथित दूषित कफ सिरप पीवा पर शिशुंर मृत्यु को नहीं बद ता परवर्ती समय स्वास्थ्य सेवा महानिर्देशालय पक्षर परामर्श जारी होइछि। सेपटे स्वास्थ्य मंत्रालय परीक्षा करा मध्यप्रदेश कफ सिरप नमूनारू डाइथिलिन ग्लाइकन किंबा एथिलिन ग्लाइकन प्रमाण पाई नाही, जहां किडनी पाई हानिकारक। तथापि अधिक परीक्षा पाई कफ सिरप नमूना पठा जाइछि। स्वास्थ्य मंत्रालय अधीन डीजीएसएच कहिछि कि साधारणतः 5 वर्षर कम बयसर शिशु को कफ सिरप सेवन पाई सुपारिश करा जाय नाही। केवल वयस्क और वृद्ध वृद्धा को डाक्तर परामर्श क्रमे कफ सिरप दि जाए। समस्त राज्य और केन्द्रशासित अंचल सरकार जारी करथिबा उपदेशावली में कहुଯାଇଛି जे पिलामानकर काश बिना औषध ठीक हो जाए। एथिपाई शरीर जलीय अंश ठीक रखिबा कथा।